हो गया पूर्ण अज्ञातवास। पांडव लौटे वन से साहस। पावक में कनक सदी स्तब कर वीरत्व लिए कुछ और प्रखर। नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए। सच है सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। शूरमान नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं। मुख से मुख से कभी उफ न कहते हैं संकट का चरण न कहते हैं। जो आ पड़ता सब सहते हैं उद्योग नित रहते हैं। शूलों का मूल नशाने को बढ़ चढ़ विपत्ति पर छाने को। है और है कौन विघ्न है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके आदमी वीर नर के मग में। ठम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर। मेहंदी मेहंदी में जैसी लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वो पाता है। पीसा जाता जब इच्छुदंड धरती झरती रस की धारा अखंड। मेहंदी जब सहती है प्रहार बनती ललनाओं का श्रृंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ भूखंड विजेता कौन हुआ। अतुलित यशक्रेता कौन हुआ नवधर्म प्रणेता कौन हुआ। जिसने न कभी आराम किया जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं। मन को मन को मरोड़ते हैं पल पल तन को झंझोड़ते हैं पल पल। सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही। वाटिका और वन एक नहीं वाटिका और वन एक नहीं आराम और रण एक नहीं। वर्षा अंधप अखंड आतप अखंड पौरुष के हैं साधन प्रचंड। वन में वन में प्रसून तो खिलते हैं बागों में शाल न मिलते हैं। कंकड़ियां जिनकी शेख सेज सुअर छाया देता केवल अंबर। विपदाएं दूध पिलाती हैं लोरियां आंधियां सुनाती हैं। जो लाछा ग्रह में जलते हैं वही सूरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा। जीवन का रस छन जाने दे जीवन का रस छन जाने दे तन को पत्थर बन जाने दे। तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी है। वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम सह धूप घाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य ने सब दिन सोता है सौभाग्य न सब दिन सोता है देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेश लाए। दो दो न्याय अगर दो आधा दो पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम रखो अपनी धरती तमाम। हम वही खुशी से खाएंगे परिजन पर असी न उठाएंगे। दुर्योधन दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष समाज की ले न सका। उल्टे हरि को बांधने चला जो था असाध्य साधने चला। जब नास मनुज पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले भगवान कुपित होकर बोले जंजीर बढ़ाकर साध मुझे हाँ हाँ दुर्योधन मान मुझे। ये देख गगन मुझ में लय है यह देख पवन मुझ में लय है।
मुझमें विलीन झंकार सकल, मुझमें है, मुझमें लय है संसार सकल। अमृत फूलता है मुझमें, संहार झूलता है मुझमें। उदयाचल मेरा दीप्त भाल, वो मंडल वक्ष स्थल विशाल। भुज पर्द बंध को घेरे हैं, मैनाक मेरु मेरु पद पग मेरे हैं। दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निखर, सब है मेरे मुख के अंदर। दृघ हूं दृघ हूं तो दृष्टाकांड देख, मुझमें सारा ब्रह्मांड देख। चल अचल जीव, चर अचर जीव, जग क्षर अक्षर, नश्वर मनुष्य, सुरजाति अमर। सतकोट सूर्य सतकोट चंद्र, सतकोट सूर्य सतकोट चंद्र, सतकोट सरित सिंधु मंद। सतकोट विष्णु सतकोट महेश, सतकोट विष्णु जलपथ धनेश। सतकोट रुद्र, सतकोट काल, सतकोट दंड धर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख। यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत कारण मृतकों से फटी हुई वो है पहचान, कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल चाल देख, पद के नीचे पाताल देख। मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी में पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जिह्वा से गढ़ती ज्वाल सघन, सांसों से पाता जन्म पवन। जब पड़ जाती मेरे दृष्ट जिधर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जभी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। सोने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य ने पहचाना। तो लो मैं अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय की मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वही प्रखर फण। शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुख खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विषबाण बुद्ध से छूटेंगे। वायस श्रृंगार से लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे। आखिर तो भूसाई होगा, हिंसा का पर्दाई होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे या फिर थे बेहोश पड़े। केवल दो नर न गाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आम मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, शबनम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हर ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धन धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे कुछ रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। ये भी कौरव को भारी है, मत गई मोड़ की मारी है। दुर्योधन को बांधूं बोधूं कैसे, इस रण को और ऊधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में, जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तृप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। वृषण विषण चिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है क्या और करूं, शांति को छुपा किस ओट धऊं। सब राह बंद मेरे जाने। हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांत नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी बुझ सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल से ही है आस उसे, तुमसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, क्योंकि वो रण से क्यों मुख मोड़ेगा। क्या अघटित घटना कराल, तू वृथा कुक्ष कुक्ष का प्रथम लाल। वन शूट अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सरचाप उठाए 8 पैर पांडव के, कुछ से लड़ने को हो तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर जा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है सत सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा। अब चल, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, हाँ जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौज मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय श्रेष्ठ ज्येष्ठ, बल बुद्धि श्रेष्ठ में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद त्राण
भीम पहनाएगा, धर्मचित चौवर डुलाएगा। पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सदैव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा, क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। कोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूल में समाएगी। रणाना आस रुक जाएगा, कुरु राज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरु राज समर्पित करता हूँ, साम्राज्य समर्पित करता हूँ। यह यश मुकुटमान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी सोख सके। सुन सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। कहा, हाँ कहा, फिर कहा, बड़ी ये माया है जो कुछ आपने बताया है। दिन मर से सुनकर यही कथा, मैं भोग चुका हूं ग्लानि वृथा व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूं, उन्मन ये सोचा करता हूं, कैसी होगी वो माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। शिवती मास दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वो नार नहीं। हे कृष्ण, हे कृष्ण, आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जन्म, वो नहीं नार कुल पाली थी, शर्पड़ी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ये था, सुध से समान बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुल वंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पहन पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिश्राप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही। वो कन्या रही अपरिणीता, जो कुछ भी था मुझ पर बीता। मैं जात्र गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कह शुद्ध पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं शूद्र वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। तब देख रही थी दृश्य वृथा प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो वो शुद्ध ले न सकी, छाया आंचल की दे न सकी। पापांच तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती जिस गौरव से चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, क्या हुआ कि अब अकुलाती है। किस कारण मुझे बुलाती है, क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुध के धनधाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती है। कुंती जिस्म भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह श्राप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वो डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या विचित्र हुआ, मैं कैसे पूर्ण चित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। ये अभिनंदन नूतन क्या है, ये अभिनंदन नूतन क्या है केशव, ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुष्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर हृदय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषभंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ तजूं किसको, राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वही तजूं किसको। हे कृष्ण, हे कृष्ण, जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। भूलों धूलों में मैं था जब पड़ा हुआ, किसके स्नेह पर बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता से महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन,
आ गया अचानक दुर्योधन, निश्चल निश्चल पवित्र अनुराग अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन, वो देने आया दुर्योधन। वो नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत की ला करके, कर्तव्य क्या ज्ञान किया उसने, मुझको नवजन्म दिया उसने। है ऋणी कर्म का रोम रोम, जान दे सत्य है सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है, सच है कि मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ, सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर पर मर कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रहसात सदा खेला खाया, सौभाग्य सुय उससे पाया। जब अभिपत्र आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, मैं उसे छोड़ कर जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसका होगा इसका प्रत्यय, संसार उसे मुझे धिक्कारेगा। मन में ही वो यही विचारेगा, फिर मिला तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं हीन सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। जब लोग सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही, चल चाल कर्ण को तोड़ दिया, संबंध अनोखा जोड़ दिया। कोई भी कहीं नहीं चुकेगा, संसार सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान, सारे मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहाँ होगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आप आज कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य सुन वही हुए लज्जित होते। हम क्यों ऋण को सज्जित होते, कि मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव कभी न जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सुस्ता अनुकूल किनारा है। ले लील मुझे ये धार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधर्देश देश का धर्म धीराज, धर्मधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, फिर उठा चलूं सर तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है केशव, ये सुयस सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसे भी न कुछ नर होते हैं, जो कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष केवल सिर पर, चलता न छत्र पुरुषों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत में पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, पर विविध यंत्र अपनाते हैं। कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक वश धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। यह वंश अब वंश जगत भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से बिछड़ूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या फिर पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वो नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर, जो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तर की बाह छाह गही मैंने, उस पर न कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की क्या है विषाद, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरपत के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मैं चलता हूँ। यदि चली वज्र दुर्योधन पर, ले लूं मैं उसको अपने ऊपर, आगे बढ़कर कटवा दूं उसकी रेगला। चाहिए मुझे क्या और भला, सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुराज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराज जोगुना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगुना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित
समृद्धियों का संचय दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, केवल अपनी कोई परवाह नहीं, सब बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल, करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुक्ष है, तुक्ष है, राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर, पाता क्या न नर, कर प्राप्त विभव, चिंता प्रमुख प्रभुत, अल्प हास, कुछ चाकचिक्य, कुछ पल विकास, विलास, यह वही भी यही गंवाना है, कुछ और नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाव शिखर, खोते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड़ न सोता है, कंचन पर कभी न सोता है, रहता वो कहीं पहाड़ों में, सैलों की फरीद फटी दरारों में, होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप क्षीण, सत्ता विकीर्ण, मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण, हर विभव हेतु ललचाता है वह, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले करे सुमधुर कोमल, पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आताप अखंड में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहलाता है, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उठते जो झंझावत में, पीते पीते सो वारी, प्रपातों में सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वो भी फाड़बंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुण कृष्ण, मैं पक्षराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपदा घोर, सकता नहीं किसी विधि छोड़, रणखेत पाटना है मुझको, पास काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय घाराता है, रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं, चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू मैं समर को डूब मरूं। अब मेरे लिए अब देर नहीं कीजिए केशव, अवशीर नहीं कीजिए केशव, धन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत तुरंत ठन जाने दे, तेज भी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा, पर एक विनय है मधुसूदन, ये मेरी जन्म कथा गोपन मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छिपा रखिए, वो इसे जान यदि जाएगा, सिंहासन को ठुकराएगा, साम्राज्य न कभी स्वयं लेगा, सारी संपत्ति मुझे देगा, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से इन छूट वो पाएंगे। अच्छा अब चला, प्रणाम आर्य, हो शीघ्र स्वयं के, समर के शीघ्र कार्य, रण में ही अब दर्शन होंगे सर से, चरण स्पर्शन होंगे, जय हो दिनेश नभ में बिखरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे, रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया, बोले वीर सतबार धन्य तुझको, तुझसान कोई मित्र अनन्य, तू कुरुपत का ही नहीं प्राण, नरता का भूषण महान। सो दैट्स ऑल माय फ्रेंड्स। सर्ग है थर्ड नंबर का, रश्मि रथी। रामधारी सिंह दिनकर जी ने इस राइटिंग को लिखा है। अब आप समझ से सकते हैं कि सुनने और समझने के बाद आप कंपैरिजन कैसे करें। अब दिनकर जो उनको टाइटल मिला हुआ है, डेफिनेटली ही इज दिनकर, है ना। इज क्या, अब वो जब तक उनकी जो रचनाएं हैं प्रेजेंट हैं तब तक वो, है ना, प्रेजेंट टेंस में है ना। ऐसी रचनाएं कभी खत्म नहीं होती, जब तक कि महाभारत है ना, तब तक इनका नाम हमेशा अमर रहेगा। जब हम पढ़ते हैं तो ऑटोमेटिकली जब हम सुनते हैं तो हम एक्साइटेड हो जाते हैं, है ना। डेड बॉडीज में भी, है ना, एनर्जी ला देता है।
जहाँ निराशा होती है, वहाँ पॉजिटिव एनर्जी और काम करने की क्षमता। आपने सुना किस तरह से ट्रांसफॉर्मेशन आ जाता है, पढ़ते-पढ़ते लाइव बदल जाते हैं, है ना? इमोशंस चेंज हो जाते हैं। सो थैंक यू वेरी मच माय फ्रेंड्स फॉर वाचिंग। जो इसमें से कुछ बेहतरीन लर्निंग चीज़ें हैं, जिससे हम कुछ सीख सकते हैं, वो मे बी कि मैं आपके साथ शेयर करूँ इन फ्यूचर, है ना? ये कोई कंटिन्यूएशन नहीं है, ओके? सो मुझे अभी मैं इसको क्योंकि पढ़ रहा हूँ, हिंदी पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। सो मैं इस पे कॉन्संट्रेट इसी पे नहीं, हिंदी के जितने भी डायमेंशन्स हैं, राइटर्स हैं, पूरी तरह से मैं उसको एक्सप्लोर करूँगा और डेफ़िनेटली मैं इसमें आई विल शेयर ऑल द डिटेल्स ऑफ हिंदी पार्टिकुलरली बिकॉज़ आई लव हिंदी। हिंदी पढ़ने के पीछे और रीज़न है कि जिस हम लैंड और हमारा जो कल्चर है, जहाँ से हम बिलॉन्ग करते हैं, जो हमारी हिस्ट्री है, सिविलाइज़ेशन है, हम अपनी लैंग्वेज से डिस्कनेक्ट होकर के उसको फ़ील नहीं करते, है ना? दैट्स व्हाई द रीज़न मैं इस पे कॉन्संट्रेट करता हूँ, क्योंकि हम जिस सिविलाइज़ेशन हमारा एक कल्चर है। अगर हम लैंग्वेज को उससे डिस्कनेक्ट होते हैं तो उसकी जो अ, फीलिंग है ना, हम उसको अ, समझ नहीं पाते, है ना? इसलिए ज़रूरी है कि हम हिंदी मैं अब अपनी बात कर रहा हूँ, मैं हिंदी पढ़ता हूँ, ठीक है? और मैं इसको अपने आप को फ़ील करता हूँ कि है ना? कि हमारी एक अपनी अ, वैल्यूज़ है जिसको हमें समझना चाहिए। आई थिंक मैं इस तरह समझता हूँ। बाकी जो भी है। सो थैंक यू वेरी मच माय फ्रेंड्स फॉर वाचिंग, फॉर लिसनिंग। थैंक यू वेरी मच।